નમસ્તે વિદ્યાર્થી મિત્રો આજે વાત કરીશું ધોરણ સાત અને વિષય હિન્દીના ચેપ્ટર નંબર આઠ દોહા આષ્ટકનો મિત્રો સમજૂતી સાથેનો સચોટ સોલ્યુશન મેળવીશું એ પેલા ચેનલની અંદર પ્રથમ વખત આવ્યા છો તો વિદ્યાર્થી મિત્રો ચેનલને ખાસ સબ્સ્ક્રાઇબ કરી દેવી તો વિદ્યાર્થી મિત્રો પહેલો પ્રશ્ન આપણો એવો છે કે નિમ્નલિખિત પ્રશ્નો કે સહી વિકલ્પ ચુન કર બોક્સમે સહી કા નિશાના કી છીએ શબ્દાર્થ કે ગલત જોડ પહોંચાનીએ તો ભસ્મ તો કચરામ હિલ મિલ ચલનામ मुहावरे का सही अर्थ होता है सहयोग करना अनाज फटकने का छाज शब्द के लिए एक शब्द कौन सा है तो सूप तुलसी हाय गरीब की कबूह न खाले ले जाए ढोर के चाम से लोह बसम हो जाए इस दोहे से जो सीख मिलती है उसे ढूंढिए तो हमें गरीबों की मदद करनी चाहिए सही शब्द ढूंढिए तो सुजानी प्रश्नों के उत्तर लिखिए सज्जन लोग अपनी संपत्ति का उपयोग कैसे करते हैं तो सज्जन लोग दूसरों को भला करने में अपनी संपत्ति का उपयोग करते हैं आम गरीब लोगों की मदद कैसे कर सकते हैं आम गरीब लोगों को बच्चे को बढ़ाकर उनकी मदद कर सकते हैं हमें बढ़ाई में आने वाले उनकी समस्या दूर करें तुलसीदास सबसे हिल मिलकर रहने को क्यों कहते हैं तो तुलसीदास सबसे हिल मिलकर रहने को कहते हैं क्योंकि उससे हमें सुख शांति और सुरक्षा मिलती है रहीम प्रेम का धागा तोड़ने से क्यों मना करते हैं तो प्रेम का धागा बहुत नाजुक होता है उसे खींचने से वो टूट जाता है एक बार टूट जाने पर फिर वो जुड़ता नहीं अगर जुड़ता भी है तो उसमें गांठ पड़ जाती है उसमें पहले जैसे संबंध की मधुरता नहीं रहती इसीलिए रहीम प्रेम का धागा टूट ना जाए उसका ध्यान रखने के लिए कहते हैं साधु पुरुष कैसा होना चाहिए क्यों? तो साधु जैसा सा होना चाहिए। सुप फटकते समय अच्छे बीज को अपने पास रखते हैं और कचरे को बाहर फेंक देते हैं इसी तरह साधु को सारयुक्त तो वस्तु ग्रहण करनी चाहिए और निसार वस्तु छोड़ देना चाहिए कबीर जी लालच को क्यू बुरी चीज कहते हैं <coughs> तो लालच व्यक्ति की बुद्धि और उसके विवेक को नष्ट कर देता है मक्खी लालच के कारण गुड़ पर बैठती है और उसमें फंस जाती है फिर वो पछताती है पर उसमें से निकल नहीं पाती इसी तरह जो व्यक्ति लालच में पड़ता है वो अंत में पछताता है इसीलिए कबीर जी लालच को बुरी चीज कहते हैं नंबर सात गरीब की हाय के लिए कौन सा उदाहरण दिया गया है तो गरीब की हाय के लिए लोहार की धोखनी का उदाहरण दिया गया है धोकनी मरे हुए जानवर के चमड़े से बनती है धोकनी से निकली हुई हवा आग को तेज करती है इससे लोहा भी भस्म हो जाता है गरीब की हाय धोकनी से निकली हुई हवा की तरह होती है वो बहुआ बनकर हमारा सर्वनाश कर देती है नीचे दिए गए दोह का भावार्थ लिखिए तुलसी इस संसार में भांति भांति के लोग सबसे हिल मिल चाहिए नदी नाव संजो तो तुलसीदास जी कहते हैं कि हमें सबके साथ हिल मिलकर कर रहना चाहिए जैसे नदी और इस संसार में तर तरह तरह के लोग हैं और नाव का सहयोग करता है रहीमन धागा प्रेम का मत तोड़ो चटकाए टूटे से फिर न जुड़े जुड़े गांठ पड़ जाए रहीम जी कहते हैं कि प्रेम के धागे को खज कर झटके से मत तोड़ डालो ये एक बार टूट जाने फिर से झूठता नहीं और झूठता भी है तो उससे गांठ पड़ जाती है प्रेम में पहले जैसी मिठास नहीं रहती बड़ा हुआ तो क्या हुआ जैसे पेड़ खजूर पंथी को छाया नहीं फल लगे अति दो बड़ा होने से ही किसी को महत्व नहीं बढ़ जाता खजूर का पेड़ बहुत बड़ा है पर उसके बड़े होने से क्या लाभ उससे मुसाफिर को छाया नहीं मिलती और फल भी बहुत ऊंचाई पर लगते हैं। दोहे का गान कीजिए और समझिए काल करे सो आज कर आज करे सो अब पल में परलाय होएगी बहुरी करेगा का साई इतना दीजिए मैं कुटुम्ब समय में भी भूखा न रहूं साधु न भूखा जाए एक भरोसा एक बल एक आस विश्वास एक राम श्याम हित चातक तुलसीदास सचिव वेद गुरु तीनों जो प्रिय बाल ही प्रयास राज धर्म तीन तन तीन करे होई बेगी ही नाश वे नर मर चुके जे कहो मागन जाही पहले नर वे मुए जिन मुख निकशत नाही निम्नलिखित भावार्थ वाले दोहे के प्रश्न चार में से ढूंढकर लिखिए रहीम जी कहते हैं कि दूसरों से मांगने वाले लोगों को मरा हुआ जानो आगे कहते हैं कि वो लोग उनसे भी पहले मर चुके हैं जो मांगने पर अपने मुंह से ना निकलाते हैं यानी कि कुछ देते नहीं है रहीमन वे नर मर चुके जो कहू मागिन जाही उनके पहले वे मुए जिन्हें मुख निक नाही मंत्री वैद्य और गुरु यदि इसी आशा में प्रिय बोलने लगे तो समझना चाहिए कि जल्दी ही राज धर्म और शरीर का नाश हो जाएगा मित्रोंखीश नंबर त्रन हमें भगवान से ये ही यह प्रार्थना करनी चाहिए कि हमें इतना दीजिए जिसमें कुटुम परिवार का पालन पोषण हो जाए और घर आए साधु संत गरीब कभी भूखा ना जाए साई इतना दीजिए जामे कुटुंब समाय मैं भी भूखा न रहूं साधु न भूखा जाए प्रश्न नंबर 6 नीचे दिए गए विषय पंक्तियों व्यक्तियों के बारे में लिखिए कबीर कबीरदास एक साहब जी की पंद्रहवीं सदी के भारतीय रहस्यवादी कवि और संत वे हिंदी साहित्य के भक्ति कालीन युग में परमेश्वर भी भक्ति के लिए एक महान प्रवर्तक के रूप में उभरे इनकी रचनाओं ने हिंदी प्रदेश को भक्ति आंदोलन को गहरे स्तर पर प्रभावित किया उनका लेखन सिक्खों के यादी ग्रंथ में भी देखने को मिलता है तुलसीदास गौ तुलसीदास हिंदी साहित्य के महान भक्त कवि थे रामचरित मानस उनका गौरव ग्रंथ है उन्हें आदि काव्य रामायण के रचयिता महर्षि वाल्मीकि का अवतार भी माना जाता है रहीम अब्दुल रहीम खान ए खाना यह रहीम एक मध्यकालीन कवि सेनापति प्रशासक आश्रयदाता दानवीर कूटनीतिज्ञ बहुभाषाविद बहु कला प्रेमी एवं विद्वान थे वे भारतीय सामाजिक संस्कृति के अन्य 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 आराधक तथा सभी संप्रदाय के प्रति समादर भाव के सत्यनिष्ठ साधक थे उनका व्यक्तित्व बहुमुखी प्रतिमा से भी संपन्न था नीचे दिए गए विरुद्धार्थी शब्दों के सही जोड़ वाले शब्द कोष्टक में से ढूंढ कर बहु विभाग में लिखिए आदर तो अनादर सव का तो पारकज बुरा तो अच्छा सत्य तो असत्य बड़ा तो छोटा प्रेम तो नफरत मृत्यु तो जीवित दूर तो नजदीक वाक्य प्रयोग कीजिए सबका तो हमेशा सवकाज करना चाहिए हमें हमेशा पर काज करते रहना चाहिए बुरा तो अच्छा हमें बुरा काम नहीं करना चाहिए हमें अच्छा काम करना चाहिए सत्य असत्य हमेशा सत्य का साथ देना चाहिए हमें असत्य का साथ नहीं देना चाहिए बड़ा तो छोटा सूरत बड़ा शहर है अमरेली छोटा शहर है प्रेम तो नफरत हमें सबसे प्रेम भाव रखना चाहिए हमें किसी से नफरत नहीं करनी चाहिए मृत तो जीवित वो मृत पशु है वो जीवित पशु है दूर तो नजदीक मेरा घर पाठशाला से काफी दूर है मंदिर मेरे घर के नजदीक ही है परिभाषा पूर्ण कीजिए <coughs> वाक्य में संज्ञा के जिन शब्दों की प्रश्न किया जाए वे प्रश्नवाचक सर्वनाम कहलाते हैं कौन किस क्या किसने वाक्य में संबंध बताने वाले सर्वनाम को संबंधक सर्वनाम कहते हैं जैसा वैसा जो वो जिसकी उसकी प्रश्न नंबर आठ वाक्य में रेखांकित शब्द प्रश्नवाचक और संबंधवाचक सर्वनाम में है उन्हें दी गई तालिका में वर्गीकृत कीजिए तो प्रश्नवाचक सर्वनाम कौन किसे क्या किसे किसने सर्वनाम वेसी उसकी वो प्रश्न नंबर आप कुटुम में रहना चाहोगे या विभुक्त कुटुंब में क्यों मैं संयुक्त कुटुंब में रहना पसंद करूंगा मनुष्य को अपने विकास के लिए समाज की आवश्यकता है इसी आवश्यकता की पूर्ति के लिए परिवार को उदय हुआ है संयुक्त परिवार के प्रत्येक सदस्य कि की सुरक्षा की जिम्मेदारी सभी परिजन मिलजुल कर निभाते हैं संयुक्त तो परिवार में सदस्यों की संख्या अधिक होने के कारण कार्य का विभाजन आसन हो जाता है संयुक्त तो परिवार में बच्चों के लिए सर्वाधिक सुरक्षित और उचित शारीरिक एवं चारित्रिक विकास का अवसर प्राप्त होता है संयुक्त तो कुटुंब में विपत्ति के समय पूरे परिवार के सहयोग से आसानी से मुश्किल का समय में सामना किया जा सकता है વિદ્યાર્થી મિત્રો આ પ્રકારનું સંપૂર્ણ સોલ્યુશન આખી અધ્યન પો પૂર્ણ થાય છે જો વિદ્યાર્થી મિત્રો તમે આ પ્રકારે સોલ્યુશન મેળવવા માંગો છો તો ચેનલ ને ખાસ સબસ્ક્રાઈબ કરી અહીં એન્ડ સ્ક્રીન ઉપર ક્લિક કરીને આગળનું સોલ્યુશન બીજા વિષયનો જે છે તે મિત્રો મેળવી શકો છો